अस्सलाम फ्रेंड्स, ये अपने पास जिम्स है 2003 मॉडल। तो देखो ये सेल्फ मार रहा हूँ मैं, सेल्फ नहीं ले रही है। तो मैं आपको फॉल्ट बताने लगा हूँ, आगे चल के फॉल्ट बताता हूँ इसमें क्या फॉल्ट है। गाड़ी सेल्फ नहीं ले रही। तो ये मैं फ्यूज़ दिखा रहा हूँ, ये PCMB का फ्यूज़ है, ठीक है ना। ये PCMB1 है, ये B है, ये A है, ओके। तो इधर ये देखा, ये PCMB, ये ऊपर वाला 1 है और ये B है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ये फ्यूज़ चेंज करता हूँ। अभी फ्यूज़ चेंज करके सब फ्यूज़ में निकालता हूँ, चेंज करता हूँ। ये अभी दूसरा नया फ्यूज़ डाल रहा हूँ, मेरे हाथ में 15 एम्पेयर का है फ्यूज़। अभी दूसरा डल गया है 15 का। मैं गाड़ी के अंदर आ गया हूँ, अभी बिस्मिल्लाह करता हूँ, सेल्फ मारता हूँ। देखो अभी गाड़ी सेल्फ लेने आ गई। अगर आपके साथ भी अभी गाड़ी सेल्फ नहीं लेगी, देखो अभी गाड़ी सेल्फ ले रही है।